हेलो दोस्तों, आज आपका स्वागत है डेवलप गेमिंग में। आज हम आपको ले चलते हैं FS20 की और आज हम जाएंगे हमारे फार्म में जहाँ पर हमारे घोड़े खड़े हैं। चलो चलते हैं दोस्त। ये बहुत अच्छी गेम है FS20, न्यू डाउनलोड हुई है दोस्त, बहुत अच्छी है। ग्राफिक बहुत अच्छे हैं इस गेम में। और ये देखो हमारे साथ में झील है एक, हमारे पास ट्रैक्टर सोनालिका है दोस्त, रेड कलर का। चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो, बहुत ही अच्छे ग्राफिक है इस गेम के, अच्छी गेम है दोस्त, आप भी डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। ले लो दोस्त, हम बस आने वाले हैं। हमारे फार्म इधर है, बस इधर वो रहा जो दिख रहा है आपको सामने, ये रहा हमारा फार्म घोड़ों का। हमारे पास दो घोड़े हैं दोस्त, एक ब्लैक और एक है। ये देखो, ये ब्लैक खड़ा है हमारा घोड़ा और एक और घोड़ा खड़ा है। दो घोड़े हैं हमारे पास दोस्त।